ठीक है। जैसे ये है, मैं अगर टाइप कर रहा हूँ कुछ भी चीज़, ठीक है, तो मेरा फिंगर यहाँ पे होनी चाहिए हमारी हमेशा रूट है, ठीक है। हम इस तरीके से नहीं, इसको सपोर्ट नहीं लेते हैं। क्यों नहीं लेते हैं? हम ऐसे टाइप करेंगे तो हमारा हाथ ऐसे ऐसे रहेगा, तो थोड़ा हाथ को उठाना होता है। ये रूल होता है टाइपिंग का। तो अपने चेयर ठीक करना, अपना कीबोर्ड ठीक करना, और फिर अपने फिंगर को प्लेस कर दी, फिर अब हमें स्क्रीन पे देखना है क्या हो रहा है, ठीक है। जो भी टाइप करना है हमें, वर्च्यू या फिर कुछ भी है, तो हम उससे इस तरीके से टाइप कर सकते हैं। तो हमारा स्पीड इसी से तेज़ होगी। कैसे होगी? हम बार बार इसी को प्रैक्टिस करेंगे। हाँ, थोड़ा सा उठा लेना हल्का सा, और ऊपर जाना है तो फिर से नीचे आना, नीचे आना तो फिर से हमारा होम रो से हाथ नहीं हटना चाहिए, ठीक है। तो बार बार इसको प्रैक्टिस करोगे तो स्पीड थोड़ी बढ़ती है।